ध्यान से लगा के सुनो। ये कोई कोई बात कर रहा है यार, फिर बात कर रहे फिर वो पायल की आवाज आ रहा है, पायल की। ऑलराइट गाइस, अभी हम जाग रहे हैं। देखो वो 12:30 पे हम रात को अभी इधर जाग रहे, क्योंकि गाइस कुछ हमें आवाजें जो है सुनाई दे रहे हैं रात में। आप ध्यान से लगा के सुनो। देख गाइस, आवाजें आ रही है, कोई कोई बात कर रहा है। कोई ये रूम है मेरा, इधर मैं अकेला सोया हूँ, अकेला हूँ इधर में, और बाहर से कुछ आवाजें आ रही है, मानो कोई किसी से बात कर रहे है, और इधर कोई भी नहीं रहता है गाइस। और मुझे बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, और इधर पता है कोई भी नहीं रहता है इधर। आवाज़ सुनो, आवाज़ देखो, ये देखो फिर आ रहा है, फिर बात कर रहे फिर। गाइस चल रहा है, वो पायल की आवाज आ रहा है, पायल की। मेरे पास है, लगता है बहुत बहुत करीब। मेरी डर के मारे हालत टाइट हो रही, क्या करूं गाइस। मैं रात में वीडियो बना रहा हूँ, आवाज को कैप्चर कर रहा हूँ उनकी। डर बहुत लग रही है। वो देखो फिर से भाई, कुछ कुछ बुड़बुड़ आ रही है, वो कुछ बुड़बुड़ आ रही है अपने मन में। पता नहीं किससे बात कर रही है यार। इधर से आ रही है आवाज की, इधर से। शांत। अब नहीं आ रही है गाइस, क्या करें अब। सोते हैं भाई डर बहुत लग रही है, इससे अच्छा सोते हैं। आपको गाइस मिलते हैं हम सुबह नहीं, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक लिए